हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब लोग। मेरी तो तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आप लोगों को जैसे दिख रहा होगा कि मैंने सामने रखा है झंडू का कफ सिरप। अब ये झंडू का कफ सिरप से मैं क्या करने वाली हूँ, मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इसको कैसे यूज़ करते हैं। मेरा गला आपने देख ही लिया होगा, ये बहुत दिनों से बहुत इरिटेट कर रहा था। तो ये आयुर्वेदिक दवा है जिसमें कि नो अल्कोहल, कोई अल्कोहल नहीं है इसमें। इसको कैसे बनाते हैं मैं आपको इजी तरीका बताती हूँ। बच्चे भी इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। आपको गैस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके पास जो इलेक्ट्रिक केटल होता है, आप उसमें पानी गर्म कीजिए। आधे कप पानी में ये पूरे पाउच को आप उसको मिक्स कीजिए और चाय के जैसे पीजिए। तो मैं आपको बता रही हूँ इसको कैसे करना है और आप भी फॉलो कीजिए और उम्मीद करती हूँ कि कल तक मेरा गला भी ठीक हो जाएगा। ये पानी गर्म हो रहा है, 2 मिनट में पानी गर्म हो जाएगा और उसके बाद मैं इसको कप में डालकर पीऊँगी। ये मैं कांच की गिलास में पानी डाल रही हूँ ताकि इजीली ये नज़र आ सके। और ये जो पाउच है, इसको मैंने जैसे शैम्पू का पाउच हम लोग निकालते हैं वैसे निकाल के मैंने पूरा इसमें निकाल दिया है। ये कफ सिरप है, वो आयुर्वेदिक कफ सिरप है, इसलिए हम इसको डायरेक्ट ना लेके गर्म पानी के साथ काढ़े के जैसे सिप करेंगे और ये चाय के जैसे स्वाद होगा और हमारे गले को आराम देगा। इसमें 16 जड़ी बूटियाँ हैं। अगर आप इसके पीछे पढ़ेंगे तो तुलसी से लेकर 16 तरीके की जड़ी बूटियाँ इसमें शामिल हैं। उसको थोड़ा सा हम ऐसे हिलाएंगे ताकि वो मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके बाद हम इसको सिप करके पिएंगे। और देखिए फिर हमारा कितने बढ़िया तरीके से गला साफ़ होता है। कल मैं एक और वीडियो बनाऊंगी तो वहाँ आप मेरी आवाज़ की क्वालिटी देख के पता चल जाएगा कि मेरा गला ठीक हुआ कि नहीं हुआ। ये मैं दिन में 2 बार इस्तेमाल करूंगी, सुबह और शाम को। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हुआ होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देसी दवाइयों को अपनाइए। धन्यवाद।